نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولولا كلمه سبقت من ربك لكان لزاما واجل مسمى فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سورة طه کی آیت نمبر 129 اور 130 نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مکی دور میں بڑی آزمائشیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم پر آئیں، بہت سی تکلیفیں گزاری، تو اللہ رب العزت نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں کو تسلی دلانے کے لیے اس صورت میں حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ السلام کے واقعات کو بیان فرمایا، جس سے یہ بتانا مقصود تھا کہ اللہ کے پہلے نبیوں کو کس طرح تکلیفیں آئیں مگر وہ اپنے مشن پر قائم رہے، تو بالآخر اللہ رب العزت نے انہیں کامیابی عطا فرمائی۔ اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور آپ کے صحابہ کو بھی بڑے مشکل حالات سے گزرنا پڑ رہا ہے، مگر کامیابی آپ کی ہی ہوگی اور یہ ساری مشکلات ٹل جائیں گی۔ تو آج کے درس کی ان آیات میں بھی یہی فرمایا گیا کہ نافرمانوں کے لیے ہلاکت اور تباہی یقینی ہے، مگر اللہ رب العزت ان کو خاص وقت تک مہلت بھی دیتے ہیں تاکہ لوگ توبہ کر کے معصیت اور نافرمانی سے باز آ جائیں۔ یہ اللہ رب العزت کا قانون ہے، جیسا کہ سورۃ اعراف میں فرمایا سنستدرجہم، ان کو بتدریج پکڑیں گے، واملی لہم ان کیدی متین، میں ان کو مہلت دیتا ہوں، بے شک میری تدبیر مضبوط ہے۔ اگر اللہ رب العزت کا یہ قانون تدبیر کا نہ ہوتا تو لوگ فوری طور پر سزا کے مستحق ہو جاتے، مگر اللہ رب العزت کا یہ طے شدہ قانون ہے کہ مجرموں کو مہلت دی جاتی ہے۔ تو یہاں پر ارشاد فرمایا ولولا کلمۃ سبقت من ربک، اگر آپ کے پروردگار کی طرف سے یہ بات پہلے سے طے شدہ نہ ہوتی، یعنی مہلت دیے جانے والی بات اگر نہ ہوتی، لکان لزاما، تو افراد اور قوموں کی ہلاکت لازم ہو جاتی۔ اور دوسری یہ کہ وہ اجل مسمہ، ہر کام کے لیے ایک وقت مقرر ہے، ہر شخص اور ہر قوم کے لیے عروج و زوال کا وقت مقرر ہے، مجرموں کی سزا اور صالحین کی جزا کے لیے بھی وقت مقرر ہے، پیدائش اور موت کا بھی وقت مقرر ہے۔ جس طرح انفرادی طور پر انسان کی عمر مقرر ہے، اسی طرح مجموعی طور پر قوموں کی بھی عمر مقرر ہوتی ہے۔ مفسرین اکرام فرماتے ہیں کہ ولولا کلمۃ سبقت من ربک، اگر آپ کے پروردگار کی طرف سے یہ بات پہلے سے طے شدہ نہ ہوتی، لکان لزاما، تو افراد اور قوموں کی ہلاکت لازم ہو جاتی۔ تو فرماتی ہیں کہ وہ طے شدہ بات اور فیصلہ کیا ہے۔ ایک بات تو مفسرین یہ فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے فرشتوں کے ذریعے عرش کے ایک بازو پر لکھوا دیا ہے ان رحمتی سبقت علی غضبی، بے شک میری رحمت سبقت کر چکی ہے میرے غصے پر، یعنی میری رحمت میرے غصے سے بہت زیادہ ہے۔ اگر اللہ رب العزت کی رحمت نہ ہوتی تو پھر یہ ہلاک ہو چکے ہوتے۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ ایک سفر میں کچھ عورتیں بھی ساتھ تھیں، تو ایک جگہ جب قافلہ ٹھہرا
और खाना बनाने का रोटी पकाने का वक्त आया तो एक औरत ने पत्थर इकट्ठे करके चूल्हा बनाया, उस पर हंडिया रखी। उसके पास उसका दूध पीता बच्चा भी था। खुली और हवादार जगह थी क्योंकि हर तरफ से हवा चल रही थी। इसी तरह आग का शोला भी कभी दाएं तरफ और कभी बाएं तरफ निकलता। तो जिस तरफ आग के शोले बाहर की तरफ निकलते तो वो औरत बच्चे को उठाकर दूसरी तरफ ले जाती कि कहीं मेरा बच्चा जल न जाए। इस दौरान उस खातून के दिल में ख्याल आया कि मैं बच्चे की माँ हूँ, मैं गवारा नहीं करती कि ये आग में जले, तो क्या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत इससे ज़्यादा नहीं है जितनी शफ़क़त मेरे दिल में है बच्चे के लिए। चुनाचे वो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ गई और कहने लगी, हुज़ूर मैंने इस तरह आग जलाई थी, जब आप आग का शोला मेरे बच्चे की तरफ आता तो मैं उसको बचाने की कोशिश करती और उठाकर दूसरी तरफ ले जाती, तो मेरे दिल में ये ख्याल आया कि क्या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत इतनी भी नहीं होगी जितनी मेरे दिल में मेरे बच्चे के लिए है कि मैं उसको आग में जलाने के लिए तैयार नहीं हूँ। तो इस मौके पर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तेरी शफकत क्या है, अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों पर बहुत ज़्यादा रहम करने वाले हैं बनिस्बत इसके कि माँ अपने बेटे से करती है। यानी माँ अपने बेटे पर और अपने बेटे के लिए इतनी शफीक नहीं होती जितना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदों के लिए शफीक व मेहरबान है। दूसरा मुफस्सिरीन इकराम ये लिखते हैं कि अल्लाह ताला की तरफ से हर कौम और हर फर्द का एक वक्त मुकर्रर है लिखा हुआ। इंसान अभी माँ के पेट में होता है, परवरदिगार आलम उसका वक्त लिख देते हैं, फरिश्तों को हुक्म देते हैं कि लिख दो ये फलां तारीख को फलां वक्त में दुनिया से उठेगा, यानी इतनी ज़िंदगी पाएगा और इतने अरसे के बाद इसका वक्त पूरा होगा और ये दुनिया से चला जाएगा, यानी मौत वाकई हो जाएगी। तो फरमाया कि अल्लाह ताला की तरफ से नाफरमानों की हलाकत का वक्त लिखा हुआ अगर न होता तो ये अभी हलाक हो जाते, लेकिन परवरदिगार आलम की तरफ से इसका वक्त मुकर्रर है और फिर जब वक्त मुकर्रर आएगा तो फिर लहजा भर के लिए भी टलेगा नहीं और फिर लम्हे भर की मोहलत भी इनको नसीब नहीं होगी। चूँकि मक्की दौर में जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और आपके सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम को मुशरिकीन की तरफ से तकलीफ़ें पहुँचाई जाती थीं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तसल्ली के मज़मून के तौर पर इरशाद फरमाया, फ़स्बिर अला मा यकूलून, जो कुछ ये लोग कहते हैं आप इस पर सब्र करें। मुशरिक लोग और काफिर लोग अहले ईमान को ताने देते हैं, उनके दीन को बुरा भला कहते हैं, जिस्मानी तकलीफ़ें पहुँचाते हैं, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि आप इसके जवाब में सब्र का दामन मजबूती से थामे रखें। फरमाती है कि जिस तरह तौहीद, शुक्र, जिक्र, तआज़ीम, शायरुल्लाह की तआज़ीम ये मिल्लत इब्राहिमिया के उसूल हैं, इसी तरह सब्र भी एक अहम तरीन उसूल है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर मुश्किल वक्त में नमाज और सब्र से इस्तेआनत हासिल करने की तलकीन फरमाई है। सूरत बकरा में इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह मअस्साबिरीन, अल्लाह ताला हमेशा सब्र करने वालों के साथ होते हैं। तो यहाँ भी फरमाया कि दुश्मन की इज़ा रसानियों और उनके तानों पर आप सब्र का दामन थामे रखें। और दूसरा काम वो फरमाया, वसब्बिह बिहम्दि रब्बिक, अपने परवरदिगार की तस्बीह बयान करें उसकी तारीफ के साथ। मुफस्सिरीन इकराम फरमाती है कि तस्बीह व तहमीद से मुराद नमाज का इल्तिज़ाम है, क्योंकि नमाज तस्बीह व तहमीद और मुनाजात से ही इबारत है। फरमाती है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान हकीम में कई आयात में पांच नमाजों की तरफ इशारा किया है। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा
फरमाती हैं कि सूरत बनी इसराइल की आयत अक़िम अस्सलात लिदुलू की शम्स इला ग़सक अल-लैल व क़ुरआन अल-फ़ज्र फरमाती हैं कि इसमें पाँचों नमाजों की तरफ इशारा किया गया है कि सूरज के ढलने से लेकर रात की तारीकी तक के अरसा में चार नमाजें जहर असर मगरब और ईशा आ जाती हैं, जबकि क़ुरआन अल-फ़ज्र में फ़जर की नमाज का जिक्र है। तो इस तरह गोया पांचों नमाजों का जिक्र इस एक आयत में आ गया। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तस्बीह व तहमीद का जिक्र करके भी नमाज की अदायगी की तरफ इशारा फरमाया है, क्योंकि नमाज की इब्तदा ही तस्बीह व तहमीद से होती है। सुबहानकल्लाहुम्मा तस्बीह व बिहम्दिका तहमीद। तो यहाँ पर इस आयत में भी पांचों नमाजों के औकात का तायुन किया गया है। इरशाद होता है, अपने परवरदिगार की तस्बीह व तहमीद बयान करो कबल तुलू व शम्स, सूरज के तुलू होने से पहले। इससे फजर की नमाज मुराद है, क्योंकि तुलू शम्स से पहले यही नमाज ही अदा की जाती है। फिर फरमाया व कबल गुरूबिहा, और सूरज के गुरूब से पहले अल्लाह की तस्बीह व तहमीद बयान करो, यानी नमाज पढ़ो। तो सूरज गुरूब होने से पहले असर का वक्त होता है, ये दो नमाजें हो गई, और ये दोनों नमाजें बड़ी अहम हैं। हदीस शरीफ में आता है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का दीदार ईमान वालों को नसीब होगा, और इसका सबसे मजबूत और कवी जरिया फजर और असर की नमाजें हैं। लिहाजा कोशिश करनी चाहिए कि ये दोनों नमाजें किसी तरह फौत न होने पाए। इन दोनों नमाजों की सख्त ताकीद की गई है। और एक दूसरी रिवायत में ये अल्फाज भी आते हैं कि इन नमाजों को सही तौर पर बरवक्त अदा करने वाले जन्नत के मुस्तहिक हो जाएंगे। आगे फरमाया मुमिन आना इल्लैल फसब्बिह, और रात की घड़ियों में भी अल्लाह की तस्बीह बयान करो, यानी नमाज पढ़ो, और ये ईशा की नमाज है। रात की नमाजों में तहज्जुद की नमाज भी आती है, मगर वो नफल नमाज है, और उसका जिक्र सूरत बनी इसराइल में आया है। वहां पे इरशाद फरमाया वमिन अल-लैल फतहज्जद बिही नाफिलतन लक। तो फरमाती है कि यहाँ पर इस मकाम पर आना अल-लैल से ईशा की नमाज मुराद है, जो कि फर्ज है। तो ये तीन नमाजें हो गईं। फिर फरमाया व अतराफ अन-नहार, और दिन के दोनों अतराफ में भी तस्बीह व तहमीद करो, यानी नमाज पढ़ो। जाहिर है कि दिन के इब्तदाई निसफ के इख्तिताम पर जोहर का वक्त होता है, और दूसरे निसफ के इख्तिताम पर मगरब के नमाज का वक्त होता है। तो अतराफ अन-नहार से जोहर और मगरब की नमाज मुराद है। तो इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक आयत में पांचों नमाजों का जिक्र फरमा दिया है। इन आयात में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबे किराम को मक्की ज़िंदगी के उन मुश्किल हालात में कुफार की तरफ से दिल आज़ार बातों पर सब्र का हौसला पैदा करने का मुस्बत तरीका बताया जा रहा है, और वो ये है कि उनकी दिल दुखाने वाली बातों से मुतासर न होने का तरीका ये है कि इबादत में मशगूल रहें। जब इंसान की तवज्जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ हो जाती है, और वो ये सोचता है मशीयत खुदाबंदी के बग़ैर न कोई नफ़ा पहुंचा सकता है और न ही कोई नुकसान पहुंचा सकता है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कामों में हिकमत होती है, तो इंसान को इससे फिर सुकून मिलता है। फरमाते हैं कि कुछ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ऐसे मखसूस औकात भी रखे हैं जिनमें ज़मीन में रूहानियत फैलती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से इनायात रब्बानी ज़मीन की तरफ मुतवज्जे होती है, और इन औकात में आलम बाला से रहमतों और बरकतों का फैजान होता है। और फरमाते हैं कि वो औकात चार हैं। सूरज निकलने और सूरज डूबने से कुछ पहले रूहानियत फैलती है, और जवाल के वक्त यानी जब सूरज सर पे आकर ढल जाता है उस वक्त भी रूहानियत फैलती है, और आधी रात से सहर तक निहायत कवी रूहानियत फैलती है। तो इबादतों के लिए इन मुकद्दस औकात से बेहतर और उम्दा वक्त कोई नहीं हो सकता। इन औकात में मामूली सी मेहनत भी नतीजा खेज साबित होती है,
और फिर सूरज निकलने से पहले जो रूहानियत फैलती है वो इशराक या चाश तक बाकी रहती है, और सूरज डूबने से पहले जो रूहानियत फैलती है वो गुरूब के बाद भी कुछ देर तक बाकी रहती है। कुरान हकीम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अहकाम बयान फरमा दिए, मगर उन अहकाम की तफसील और कुरान पाक की आयात की तशरीह उसके लिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारक को देखना पड़ता है। एक सहाबी हैं हज़रत इमरान, फरमाते हैं कि 30 साल तक नासूर और बवासीर की बीमारी में मुबतला रहे, मगर कभी भी शिकायत का लफ्ज़ ज़बान पर नहीं लाए, हमेशा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र ही अदा करते रहे। हदीस शरीफ में आता है कि अल्लाह के फरिश्ते आकर उनको सलाम करते थे। किसी शख्स ने उनसे सवाल किया कि मुझे फलां मसला बताओ मगर कुरान की रूह से बताओ, तो वो सख्त नाराज़ हो गए। फरमाया, तुम हर चीज़ कुरान से कैसे मालूम कर सकते हो? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में तो उसूल बयान किए हैं और उनकी तशरीह हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने कौल और अमल से कर दी है, और वही हमारे लिए हुज्जत है। कुरान करीम में हर चीज़ की जुज़ियात नहीं है, अगर ऐसा नहीं तो बताओ कि नमाज की रकातों की तादाद कुरान पाक की किस आयत में लिखी है, ज़कात का नसाब कहाँ पे लिखा हुआ है? ये तो अल्लाह के नबी ने बताया है कि फ़लाँ फ़लाँ नमाज की इतनी इतनी रकातें हैं और हर रकात के हर रुकत में फ़लाँ फ़लाँ कलिमात पढ़ने हैं। इसी तरह ज़कात है तो सोने चांदी या भेड़ बकरियों के नसाब भी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और तरीक़े से ही मालूम हुए हैं। हज के बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कुरान पाक में, वातिमुल हज वल उमरा लिल्लाह, यानी हज और उमरा अल्लाह की रज़ा के लिए करो, मगर ये कहाँ लिखा है कि किस तारीख को किस मकाम पर जाना है और फलां जगह पर कौन कौन सी मुनाजात करनी है? तो ये सारी तफसीली बातें हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मालूम होती हैं। तो फरमाया कि मज़कूरा औकात में अपने परवरदिगार की तस्बीह व तहमीद बयान करें, यानी नमाज पढ़ें, लअल्लका तरज़ा, ताकि आप राज़ी हो जाएं। मतलब यह है कि सब्र और नमाज को लाजमी पकड़ने से फ़ायदा ये होगा कि आप खुश हो जाएंगे। सब्र के ज़रिए से आपके अंदर बर्दाश्त का मादा पैदा होगा, जिसकी वजह से आप मसाइब का मुकाबला कर सकेंगे, और नमाज अदा करने से रूहानी ताकत पैदा होगी और आपका ताल्लुक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ दुरुस्त रहेगा। ये दोनों फलाह और कामयाबी के उसूल हैं, इनको अपनाकर आप दुनिया में भी कामयाब रहेंगे और आखरत में भी बुलंद मर्तबा हासिल हो जाएगा। अल्लाह तबारक व ताला अमल करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।